अब आपकी सभी तरह की बेस्ट स्टील इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स की जरूरत होगी पूरी, वो भी इंडिया पावर मेल्ट प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो वन ऑफ द बेस्ट लीडिंग स्टील इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरर है। मटन स्टार्ट हो गया। इसके लिए डालना तो इसे निकालना तो ये आधा फीट एक फीट के जाता है ना, हो जाएगा, आ जाएगा टाइम। देख लो थोड़ा निकाल कर। निकालते भैया, वो निकालने के अभी एक ही बात नहीं बोलो ना, देखने के लिए कैसे सेटिंग हो आराम से, अगर दिक्कत हुआ तो छोड़ सकते हो थोड़ा सा। क्रेन एंड CMT, दैट इज कॉपर मोल्ड ट्यूब, जैसे बहुत टाइप के स्टील प्लांट्स, प्रोडक्ट्स एंड मेल्टिंग एप्लीकेशंस। ये वन स्टॉप सॉल्यूशन है आपके सभी इंडक्शन इक्विपमेंट्स की ज़रूरत को पूरा करने के लिए, जो देता है हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स एंड स्पेयर पार्ट्स, exceptional performance, superior design, durable, efficient, reliable, easier to maintain and technical expertise, वो भी बहुत reasonable और pocket friendly price पे। Don't wait so much. Now India Powermelt Pvt.Ltd, Limited, one of the best perfect place for an ultimate and unbelievable experience with us. IPM, India Powermelt India Private Limited.